ये पक्षी जितनी जोर से पेड़ में नट ठोकता है, अगर उतनी ही पावर किसी इंसान को मार दे तो भाई साहब सीधे तारों की दुनिया में पहुंच जाएंगे। इसकी चोंच किसी लोहे की कील से कम नहीं होती। वुडपेकर अपनी मेहनत की कमाई को पेड़ के तनों में छुपाता है और वही पास में बैठे गिलहरी के लिए तो ये फ्री बुफे जैसा है। गिलहरी को नट्स बहुत पसंद है, लेकिन उसे ये नहीं पता कि वुडपेकर से पंगा लेना मतलब अपनी शामत बुलाना है। सोचिए, जो चोंच सख्त लकड़ी में सुराख कर सकती है, वो एक छोटी सी गिलहरी का क्या हाल करेगी। भूख के मारे बेचारी गिलहरी रिस्क तो ले लेती है, लेकिन वुडपेकर भी अपनी मेहनत की कमाई ऐसे ही नहीं जाने देता। वो बार बार उस पर हमला करता है। आखिर में गिलहरी की कोमल खास इस हथौड़े जैसी चोंच की मार नहीं झेल पाती।